हेलो फ्रेंड्स, मेरी यूट्यूब चैनल माय बर्ड्स हाउस में आपका स्वागत है। मेरी ये फर्स्ट वीडियो है और मेरी यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो आपको दिखने को मिले और बेल आइकन को दबाइए जिससे आपको पता चले। रिंग नेक के बच्चे और हुए हैं और यहाँ पास में एक कबूतर का नेस्ट है और एक बच्चा है। तो ये सब मेरे रिंग नेक के छोटे छोटे बच्चे और वो खूनी। आप सबको मेरी वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और लाइक भी